अस्सलामुअलैकुम। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अ'मालिना मन यहदिहिल्लाहु फला ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن إلياس لمن المرسلين وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ اللَّهَ رَبَّكُمْ وَرَبَّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ فَكَذَّبُوهُ فَإِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب
العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعہ کا دن ہے اور ماہ محرم الحرام 1444 ہجری کا آج آخری جمعہ بھی ہے اور محرم کی 27 تاریخ بھی ہے اور انگریزی تاریخ 26 اگست 2022. سورہ صافات جو 23 سپاری کی سورت ہے اور سورہ یاسین کے فوراً بعد 5 رکوع ہیں اور ان کا بیان چل رہا ہے تقریباً 2018 تقریباً 4-4.5 سال ہو گئے. تو اس کا تو مجھے کوئی نہ گلہ ہے نہ شکوہ ہے نہ کوئی احساس ہے نہ کوئی مجھے اس میں نقص نظر آتا ہے کہ جی 4 سال میں ابھی تک یہ ختم کیوں نہیں ہوئی، مکمل کیوں نہیں ہوئی. تو یہ میرے پیش نظر نہیں ہے اور حقیقت میں نہیں ہے. میرے پیش نظر تو یہ ہے کہ 4 سال سے زیادہ بھی اگر اس سورت کو پڑھتے ہوئے ہو گئے تو یہ اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے مجھے 4-4.5 سال کی زندگی عطا فرمائی اور اللہ نے اپنے کلام میں مشغول رکھا. یہ ہے میرے نظر، ایک لمحے کا بھی نہیں پتا. میرے والد محترم سورہ نجم بیان فرما رہے تھے اور لوگ بڑے شوق سے اور ذوق سے سنتے تھے. حالات بھی بہرحال اس وقت کے مقابلے میں بہت اچھے تھے. تو سورہ نجم کے 2 رکوع مکمل ہوئے تھے، کتنے عرصے میں یہ مجھے نہیں معلوم. تو جب 2 رکوع کی آخری آیت پڑھ کے گئے تو ایک دو جمعہ پڑھی ہوگی، پھر وہ انڈیا چلے گئے 7 سالہ اجلاس کی نیت سے، اگرچہ ان کو وہ اجلاس ملا نہیں، تاخیر ہو گئی تھی. پھر وہاں سے وہ مدراس چلے گئے اور مدراس میں 1 ہفتہ ملا ہوئے، جمعے کے دن پہنچے 4 اپریل اور 11 اپریل جمعے کے دن انتقال ہو گیا. تو وہ سورہ نجم کے 2 رکوع ہوئے تھے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کام لیا یا نہیں لیا، لیکن کام میں لگا دیا. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. تو خیر، یہ سورہ صافات کی آیتیں ایک مقام پر ایسی آ گئیں کہ جس میں نبیوں اور پیغمبروں کا ذکر ہے، اور نبی اور پیغمبر کوئی عنوان نہیں ہے. یہ تو ایک بہت
کہ ہر نبی اور پیغمبر کا بہت اونچا درجہ اور مقام ہے، اگرچہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اللہ معجزات کے ذریعے سے نبیوں اور پیغمبروں کو سرخرو فرما دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرماتے ہیں، ان کی مدد فرماتے ہیں. تو انہوں نے، شیخ سعدی نے فرمایا کہ جتنے معجزات اللہ نے نبیوں کو الگ الگ علیحدہ علیحدہ اللہ سبیل الانفراد عطا فرمائے تھے، فرمایا کہ وہ سارے کے سارے معجزات اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس میں جمع فرمائے تھے. اور آپ معجزات کے جامع بن گئے. پہلا مصرع مجھے یاد نہیں آیا، لیکن بہرحال ہاں وہ یہ ہے، فرمایا کہ حسن یوسف دم عیسیٰ بیدا داری، حسن یوسف دم عیسیٰ بیدا داری، انچے خوبہ ہم دارند تو تنہا داری. اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو حسن کا معجزہ عطا فرمایا تھا، حسن و جمال. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دم کرنے میں، پھونک مارنے میں زندگی عطا فرمائی. وہ اگر مردے پہ ہاتھ پھیر دیں وہ زندہ ہو جائے. زندہ کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن حضرت عیسیٰ کے یہ معجزہ دیا، بیمار پہ دم کر دے تو شفا ہو جائے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جلیل القدر نبی اور پیغمبر ہیں، وہ جب اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو جب نکلتے ہیں تو وہ جیسے ٹارچ نہیں جلتی، اس طرح ہاتھ چمکتا تھا، ید بیضا. غرض کہ ہر نبی اور پیغمبر کو اللہ نے معجزات دیے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جامع الصفات. تو اس لیے نبی اور پیغمبر جو ہے یہ کوئی عنوان نہیں، ان کا جب ذکر آ جائے تو ان کے بارے میں جو باتیں آئیں یاد ہوں وہ پیش کر دی جائیں. تو میں اسی پر عمل کر رہا ہوں، اور بہت سی باتیں جو آیت پڑھتا ہوں اس میں بھی ہو جاتی ہیں، کچھ ادھر ادھر کی باتیں بھی ہو جاتی ہیں، اور وہ بھی اللہ کی طرف سے آتی ہیں، باقی میرے کوئی ارادے میں شامل نہیں ہوتی.
तो ये हजरत इलियास अलैहिस्सलाम का जिक्र चल रहा है और इनके बाद जो नबी हैं उनके वो हैं हजरत लूत अलैहिस्सलाम, और उनके बाद जो नबी हैं यानी आयतों की तरतीब में वो हैं हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। ये दो नबी रह गए हैं, तो बहरहाल ये भी मुकम्मल हो जाएंगे। ये आयत जो सूरह जो जिसमें हजरत इलियास का जिक्र आ रहा है, मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि मैं अपने रौक के मुताबिक जब समझता हूँ कि मैं बात कर चुका हूँ, अब आगे चलें तो मैं आगे चलता हूँ, वरना मैं उसे पढ़ता रहता हूँ कि अभी ये बात रह गई, अभी ये बात रह गई। एक बात तो आप सबको याद रहेगी कि मैंने अर्ज़ किया था कि हर नबी और पैगंबर को शर का मुकाबला करना पड़ा, और सबसे बड़ा शर वो था शिर्क। इन्ना शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, बुतों के साथ नबियों और पैगंबरों ने तौहीद का दर्स दिया, अल्लाह वहदहु ला शरीक है। तो इसका मतलब ये है कि इससे पता चलता है कि जो कौम आप हर नबी को मिलती थी वो बुत परस्ती में मशगूल होती थी, और नबियों को इस काम के लिए भेजा गया था कि आप इन्हें बुत परस्ती से हटाएं, शिर्क से बचाएं। और ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ी तबलीग है। तो खैर, हर नबी और पैगंबर ने जैसे जैसे अल्लाह ने उनसे काम लिया, कहीं पर ज़्यादा कहीं कुछ कम, लेकिन नबियों और पैगंबरों को जब इस किस्म का सामना करना पड़ा तो आज तक जो अहले तौहीद हैं, जो अल्लाह को मानने वाले हैं, अहले ईमान मोमिन मुसलमान, इस वक्त भी जो यहाँ मस्जिद में बैठे हैं मुसलमान ये भी, और जो सुन रहे हैं इस टेक्नोलॉजी के ज़रिए, वो सब मुसलमान, उनके साथ शर लगा हुआ है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि बुत लगे हुए हैं, हमें बुतों का सामना नहीं करना पड़ता, लेकिन बुत पत्थर के बुत हमें नहीं सामना करना पड़ता, लेकिन बहरहाल बुत जो है यूँ समझिए कि बुतों की पूजा और पाठ और परस्ती जो है ये सबसे बड़ा शर है, शर्रुन अज़ीम कह दिया। और अल्लाह की तौहीद ये खैर अज़ीम है, अल्लाह को एक मानो, अल्लाह को एक जानो, जानना भी एक मानना भी एक। और बाकायदा ज़बान से भी इकरार करो कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है। और फिर अपने तर्ज और तरीके से भी ज़ाहिर करो, पता चले कि हम अल्लाह को एक मानते हैं, एक ही अल्लाह है। मैंने अर्ज़ किया था कि हम सब के सब अपने कौल में अपने अमल में इन चीज़ों का ख्याल रखें।
بات یاد آ گئی حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ نے اپنے مواعظ میں ایک واقعہ بیان فرمایا، فرمایا کہ بغیر کسی آثار کے، بغیر موسم کے بارش ہو گئی، اس لیے کہ بارش جو ہے یہ موسم کی تابع نہیں ہے، ہر موسم اللہ کے حکم کے مطابق ہے، بارش ہونی ہے تب اللہ کا حکم، نہیں ہونی تب اللہ کا حکم۔ یہ ٹھیک ہے کہ اب اس زمانے میں اتنی ترقی ہو گئی کہ ہمارے محکمہ موسمیات والے بتا دیتے ہیں آج اتنے بجے بارش کا امکان ہے، بارش ہوگی اور ہو بھی جاتی ہے، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتی۔ تو اصل میں محکمہ موسمیات والے جو ہیں وہ یقین سے نہیں بتاتے کہ ہوگی، بلکہ ایک اندازہ ہے، تخمینہ ہے، حساب ہے، اس کا بھی میٹر ہے۔ ان کو یہ پتا ہے کہ یہ بادل، یہ جو بادل آ رہے ہیں یہ اس رفتار سے چل رہے ہیں کہ جب یہ کراچی پہنچیں گے، جب یہ جہاں بھی پہنچیں گے وہاں اتنے بجے تک امکان ہے بارش کا، بس ان کا کام اتنا ہے۔ اور بہرحال وہ محنت کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، ان کی فیلڈ ہے، انہیں تنخواہیں ملتی ہیں، اور ہمارے یہاں تو خیر کوئی توجہ بھی نہیں دیتا بارش ہونے نہ ہونے کے اوپر اتنی۔ انگلینڈ میں، امریکہ کا مجھے نہیں پتہ، وہاں میں گیا نہیں، انگلینڈ میں گھر سے نکلتے وقت بیوی بھی، شوہر بھی، بوڑھے بھی، جوان بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، اور اسکول کے لڑکے اور لڑکیاں بھی، وہ دیکھتے ہیں اور ٹی وی پہ دیکھتے ہیں یا جو بھی کچھ ان کے پاس کوئی اس کا طریقہ ہے، تو وہ یہ دیکھتے ہیں کہ موسم کا کیا حال ہے۔ وہ یہ دیکھ لیں کہ موسم صاف ہے، موسم جو ہے وہ گھٹا چھا رہی ہے، وہ یہ دیکھ کے نکلتے ہیں، اگرچہ وہاں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سوچ کے نکلیں، اور سوچ کے نکلیں بھی جب گھر کے پاس دریا نہ کھڑا ہو، لوگ بیچارے گھر سے ہی نہیں نکل رہے۔ لیکن یورپ میں سب سے زیادہ جو توجہ ہوتی ہے گھر سے نکلتے، بھائی موسم دیکھو کیا ہے، ہم وہاں جا رہے ہیں موسم کا کیا ہے، وہ لوگ اس لیے دیکھتے ہیں کہ وہاں کے موسمیات والے جو بات کہتے ہیں وہ واقعی اسی کے مطابق ہو جاتا ہے۔ تو لیکن حقیقت جو ہے وہ یہ ہے کہ ہر موسم اللہ کے تابع ہے، اللہ کے حکم سے باہر نہیں ہے۔ بارش ہو گئی، حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بعض میں ذکر ہے کہ ایک بزرگ اللہ والے، ظاہر ہے کہ اللہ والے بزرگ ہیں، میں تو نہیں کہہ رہا کہ میں اللہ والا ہوں، اور آپ بھی کبھی نہ کہیے گا نہ سمجھیے گا، آپ کہیں گے صاحب کیوں، ہمیں کیوں پابند کر رہے ہیں، اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ دعوے کی چیزیں نہیں ہیں کہ جی میں اللہ والا ہوں، جو یہ کہے وہ سب سے بڑا شیطان ہے۔ اللہ والا تو ہوتا ہی وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے،
वो ये सोचते ही नहीं कि मेरे अंदर अल्लाह ने क्या औसाफ रखे हैं, क्या मेरा मकाम है। वो तो अपने आप को फनाइयत की तरफ लेके जाते हैं, उन्हें ये अंदाज़ा ही नहीं कि उनका मकाम क्या है। और जो ज़बान से कह बैठे उसने तो खुद ही बता दिया कि मैं वाकई अल्लाह वाला नहीं। ये ऐलान करने की चीज़ नहीं है। इसीलिए अल्लाह वाला होना तो बहुत बड़ी बात है। मैंने पहले भी ये शेर पढ़ा था, इश्क और मोहब्बत ये दावे की चीज़ नहीं है। अगर कोई कहे कि मुझे आपसे इश्क है, कह दो तुम्हारी ज़बान है, लेकिन जो महबूब होगा वो कहेगा कि भाई कहते रहो, पता चल जाएगा कितना इश्क है। इसलिए कि इश्क और मोहब्बत जो है ये असल में वो चीज़ है कि जो दावे से नहीं कहा जाता। इसीलिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसको मोहब्बत नहीं है, कौन आपका आशिक नहीं है। लेकिन जो आपके इश्क में चिल्लाते फिरें, ढोल बजाएं, शोर मचाएं, हम आशिक रसूल हैं, हम भाई हो तो कहने की क्या ज़रूरत है। आशिक तो वो है कि जो ज़बान से नहीं कहता, दिल में आशिक है और महबूब का ख्याल रखता है। ये मेरे महबूब का हुक्म है, ये मेरे महबूब का की अदा। एक सहाबी हैं हजरत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। बादशाह ने एक खाने की महफिल में सबको बुलाया तो हजरत अनस भी शरीक हैं, सहाबी हैं, फर्शी नशिस्त खाने की। तो हजरत अनस उनके हाथ से लुकमे में से कोई भोरा इतना सा गिर गया, मिट्टी में नहीं, जमीन पे नहीं, जो दस्तरखान था उन्होंने वो उठाया और उठा के मुंह में रखा। एक साहब जो बराबर में बैठे हुए थे, पता नहीं कौन थे, उन्होंने यूं कोनी मारी, मतलब ये कि ये आपने क्या हरकत की है, ये लुकमा उठा के जो खा लिया, आपको पता नहीं ये बादशाह का दस्तरखान है। हजरत अनस इब्न मालिक को गुस्सा आ गया और फरमाया कि तुम इन सलातीन और बादशाहों की मिसाल मुझे दे रहे हो कि इनकी ये महफिल है, खुदा की कसम इनकी तो कोई हैसियत नहीं है। मैंने खुद अपनी आँख से देखा है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना जो घोड़ा गिर जाए तो उठा के खा लेते थे। मैं तो दो जहान का जो सुल्तान और बादशाह और आका है, मैं उसे देखूं या इन लोगों को देखूं। ये है इश्क। ये नहीं है कि चीखते फिरो, बराबर वाली मस्जिद के लोगों को तंग करो, सारे स्पीकर मस्जिद की तरफ लगा दो, ये आशिक रसूल है। ये इश्क नहीं है। और अगर है तो अल्लाह ताला मरने से पहले तुम्हें आशिक हकीकी बना दे, बाकी है नहीं ये इश्क। इसलिए कि इश्क और मोहब्बत दावे की चीज़ नहीं है, शोर मचाने की ज़रूरत नहीं है, कहने की ज़रूरत नहीं है। फरमाया कि दुकान आशिकी राब सियार माया बाया, दुकान आशिकी राब सियार माया बाया,
दिल हाय हम चो आतिश चश्मा चो रोग बारे। फरमाया के इश्क और मोहब्बत की अगर तुम्हें कोई दुकान खोलनी है, कारोबार करना है, तो इसके लिए सरमाया ये है, महबूब की याद में इतने गर्क हो जाओ, इतना रोना आए। फरमाया कि तुम्हारा दिल ऐसे सुलग रहा हो जैसे भट्टी सुलगती है, तुम्हारा दिल ऐसे सुलग रहा हो और तुम्हारी आंखों से महबूब की याद में इतने आंसू बहते हुए हों जैसे इस जमाने में आप देख रहे हैं कैसा सैलाब बहता हुआ जा रहा है। फरमाया के रोग बारे यानी आंखों से दरिया के दरिया रवा हो, ये है इश्क। ये नहीं है जो हम देखते हैं जो भी किसी का। आशिक हो तो खामोश रहो, ढोंग नहीं रचाओ और दूसरे को हकीर न समझो। ये फतवे न लगाओ कि ये लोग तो गुस्ताख रसूल हैं। तुम्हारे पास कोई वही आती है जो तुम किसी को गुस्ताख रसूल कह दो? अल्लाह ताला इन्हें हिदायत अता फरमाए। इश्क और मोहब्बत की हकीकत बता दी है कि आंखों से परनाले जारी हो जाए आंसुओं के और दिल भट्टी की तरह से लग रहा हो। ऐसा शख्स आशिक होता है, महबूब खुद समझ लेता है कि ये मेरा सच्चा आशिक है, तो इसमें बताने की जरूरत नहीं है। तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर इश्क और मोहब्बत भी ऐसी चीज है कि जिसका जिक्र करने की बजाय जरूरत नहीं है, तो विलायत का ऐलान करने की चीज है कि जी मैं अल्लाह वाला हूँ, मैं वली हूँ। जो ये कहेगा वो दर हकीकत बहरहाल वो अल्लाह वाला तो क्या सही मुसलमान भी नहीं होगा। ये दावे की चीज नहीं है। और ये हो सकता है कि आपके दरमियान कोई अल्लाह वाला बैठा हो सकता है, इसलिए कि अल्लाह वालों से ये दुनिया अभी खाली नहीं है, बल्कि ये जो आसमान हमारे सर पर ठहरा हुआ है, ये ज़मीन हमारे लिए रुकी हुई है, ये अल्लाह वालों के सदक़े में है। हम समझ रहे हैं हमारे लिए अल्लाह वालों की दुआएं हैं, उनकी नज़र है, उनकी तवज्जो है, जो अल्लाह ने बड़े बड़े अजाब रोके हुए। लेकिन वो कौन है अल्लाह वाला, ये हमें नहीं मालूम। इसीलिए आप किसी की दिलादारी न करें। जब मजमे में आप बैठे, इतना मजमा हो कि बिल्कुल मिले बैठे, तो किसी को तंग न करें। क्यों? हदीस में आता है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी है, फरमाया के अना इंदल मुनकसिरति कुलूब औ कमा قال صلى الله عليه وسلم। अल्लाह ताला ने जैसे फरमाया जैसे फरमाया कि अगर मुझे ढूंढना है, मुझे तलाश करना है। लोग कहते हैं अल्लाह का घर है, अच्छा फिर उसमें इजाफा करते हैं अल्लाह अपने घर में मौजूद है और बराबर में नहीं है मस्जिद के बाहर। ये कहना जायज नहीं है, अल्लाह हर जगह मौजूद। मस्जिद जो है वो अल्लाह का घर है, तजल्लियात इलाही मस्जिद में होती है। जिसका इरादा हो जाए कि मुझे मस्जिद में जाना है, वजू न भी हो
तो वो ये जानता है कि मुझे जूते उतारने पड़ेंगे, क्योंकि ये मेरे खाला का घर नहीं है, ये होटल नहीं है, ये क्लब नहीं है। सब देखिए जूते उतार के आए, मालूम ये जूते ही तक रखे लोगों ने, टोपियां भी उतार दी। टोपी रखना सुन्नत है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अदब है मस्जिद का। मस्जिद में जूते पहन के आना जायज है, और किसी की भी इबादतगाह में आप न जाएं इस तरह से, इसलिए कि बहरहाल गैर मुस्लिमों की इबादतगाहों का भी एहतराम करने का हुक्म है कि उनका भी एहतराम करो। तो इसका मतलब ये है कि लोग समझते हैं कि ये अल्लाह का घर है, अल्लाह इसमें मौजूद है, तो अल्लाह तो पूरी दुनिया में कायनात के जर्रे जर्रे में मौजूद है। फरमाया कि बस एक बिजली से पहले कौंधी, फिर उसके आगे खबर नहीं है। हजरत मूसा ने वो तजल्ली देखी अल्लाह की, और गश खा के गिर पड़े। वखर्रा मूसा सरीका, उसको ख्वाजा साहब ने मंजूम किया है, ख्वाजा अजीजुल हसन मजजूर रहमतुल्लाह ने फरमाया कि बस एक बिजली से पहले कौंधी। हजरत मूसा पीछे पड़ गए कि ऐ अल्लाह का रब्बी अरीनी, मुझे अपनी तजल्ली दिखा दी, अंजुर इलैक, मैं आपकी तजल्ली देखना चाहता हूँ। नबी हैं, अल्लाह से बातें करते हैं। काल रब्बी अरीनी अंजुर इलैक, ऐ अल्लाह मुझे अपनी तजल्ली दिखा दीजिए, अपनी रोशनी दिखा दी, अपनी जात या हस्ती दिखा दी, सब मफहूम है। और अल्लाह ताला क्या फरमा रहे, आला लम तरानी, भाई आप पीछे पड़ गए मेरे, मैं आपको अभी से बता रहा हूँ, आप देख नहीं सकेंगे, आप में वो हिम्मत नहीं है। नहीं जी, मुझे तो देखना है। फरमा के फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल्जबली, जब अल्लाह ताला ने कोहे तूर पे अपना जलवा दिखाया, तो फरमाया कि वखर मूसा सरीका, वो तजल्ली और रोशनी देखी और हजरत मूसा के औसान गुम हो गए, बेहोश होके गिर गए। वखर्रा, खर्रा के माना है गिरना, ये नहीं कि लेट गए चक्कर आ गए, नहीं। तो अल्लाह यही तो फरमा रहे थे कि आप देख नहीं सकेंगे। फरमाया कि इसको मंजूम किया है ख्वाजा साहब, फरमाया कि बस एक बिजली से पहले कौंधी, फिर उसके आगे खबर नहीं है। जब होश ही उड़ गए तो अब क्या पता क्या हुआ। किसी बेहोश को ले जाते हैं अस्पताल में, होश आ जाए, हाँ भाई तुम्हें पता है तुम कहाँ हो, कहता है जी मुझे तो इतना याद है बस, फिर उसके बाद मुझे याद नहीं है क्या हुआ। फरमाया कि बस एक बिजली से पहले कौंधी, फिर उसके आगे खबर नहीं है। बस एक बिजली से पहले कौंधी, फिर उसके आगे खबर नहीं है, और अब जो पहलू को देखता हूँ तो दिल नहीं है जिगर नहीं, सभी कुछ खत्म। लेकिन ख्वाजा साहब ने फिर अगले शेर में मायूसी को दूर किया, यानी मतलब ये कि हजरत मूसा का वाकया तो वो अलग है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आप नहीं देख सकेंगे। और ये भी सुन लीजिए, हजरत मूसा पीछे लगे हुए हैं कि मुझे तजल्ली दिखाए, तजल्ली का मतलब इतनी सी दिखा दे, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आप देख नहीं सके, आप बर्दाश्त नहीं कर सके,
नहीं जी मुझे तो देख, ये नबी है। और कुर्बान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि जब सफर मेराज में तशरीफ ले गए, शबे मेराज तो बाकायदे तैयारी हो रही है हकीम काबा में। फिर वो बुर्राक आ गया, उस पर बिठाया, फिर चले। वो एक तजल्ली देखना चाहते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं आप देख नहीं सकेंगे। और अपने हबीब को अल्लाह ताला तैयार फरमा रहे हैं, तैयारी कर लीजिए, मुझसे मिलना है, मुलाकात करनी है। फरमाया कि शबे मेराज जिब्रील अमीन ने ये कहा आकर, शबे मेराज जिब्रील अमीन ने ये कहा आकर, हुजूर उठिए शहंशाह दो आलम ने बुलाया है। ये हमारे नबी की शान। वहां मना कर रहे हैं कि आप देख नहीं सकेंगे, और यहां कह रहे हैं कि आपको आना है, हम दिखाएंगे सब कुछ। अल्लाह ताला हमें ईमान कामिल पर खात्मा अता फरमाए। लेकिन ख्वाजा साहब ने एक मसला हल कर लिया। फरमाए भाई हजरत मूसा की तो बड़ी शान है, वो जाने अल्लाह जाने, लेकिन अगर किसी भी मोमिन या इंसान चाहे काफिर भी, अगर उसके अंदर ये सवाल पैदा हो जाए कि भाई मैं अल्लाह को देखना चाहता हूँ, कहाँ है अल्लाह, उन्होंने कहा जी ये मस्जिद है, यहाँ अल्लाह है, वो आके कहेगा यहाँ तो ये बैठे इंसान बैठे, मुसलमान बैठे, अल्लाह तो नहीं मिला। लेकिन जवाब सुन लीजिए बस, फिर मैं आगे चलूँ। फरमाया कि वो फरमाया कि तो दिल नहीं है जिगर नहीं है, जहाँ में हर सू है उसका जलवा, कहाँ नहीं है किधर नहीं है, जहाँ में हर सू है उसका जलवा, कहाँ नहीं है किधर नहीं है, वो जर्रे जर्रे में जलवागर है मगर कोई दीदावर नहीं है। वो तो जर्रे जर्रे में मौजूद है, अल्लाह मौजूद है हर जगह, लेकिन देखने वाली आंखें भी तो लाओ। इन आंखों से जिससे फिल्में देखते हो इससे अल्लाह नजर आएगा। दुनिया भर की खराब मैं भी शामिल हूँ, अल्लाह ताला मुझे भी हिदायत अता फरमाए। खुराफात देख रहे हैं, ना महरमों को देख रहे हैं। हजरत मौलाना मसीहुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के जलीलुल कद्र खलीफा जलालाबाद में थाना भवन में मैं उनसे बैठ था, तो हजरत तालीम दे रहे हैं, तरबियत फरमा। याद रखिए खानकाह में अल्लाह वालों की सोहबत में जाओगे तो नुकसान नहीं होगा, कुछ भी फायदा ना हो, कुछ भी ना हो, इंशाअल्लाह जब मौत का वक्त आएगा तो अल्लाह ताला ईमान पर मौत अता फरमाए, और इससे बढ़ के क्या चाहिए। तो हजरत मसीहुल उम्मत तालीम दे रहे हैं, और मैं लोग कहते हैं जी नमाज पढ़ने गए थे, सुना नमाज में नूरानियत होती है, नमाज में बड़ी खैर बरकत होती है। हाँ होती है जी, मैं तो इतने अरसे से पढ़ूँ, ना मुझे खैर मिली, ना बरकत साहब मिला, ना नूरानियत मिली। बस गए, हर शख्स ने अपना सिलेबस बना रखा है, बाद आए उन्होंने फ़र्ज पढ़े, भाग जाओ।
भाई सुन्नत भी तो कहता है ये तो मौलवियों ने एडिशन कर दिया यार, सऊदी अरब में तो नहीं पढ़ता कोई सुन्नत। तो सऊदी अरब जो है कोई इस्लाम का वो थोड़ी है कोई लेबिल। सऊदी अरब में तो और भी हरकतें हो रही हैं, बाजे आते हैं दो सुन्नत पढ़ी चले गए, भाई और भी सुन्नत, कहते हो तो गैर मुअक्कदा है। अच्छा, बीवी को खुश करना हो तो हर चीज उठा लो, जरूरत की भी और बिला जरूरत भी। बीवी खुद कभी कभी देख के कह देती है ये क्या ले आया उसने जी, है बिला मुझे पैसा फेंका इसकी क्या जरूरत है, काम की चीज कहेगी ये अच्छी चीज लाएगी। तो जो गैर मुअक्कद सुन्नत को ये समझ के छोड़ दे कि जी इसकी तो जरूरत नहीं है, अगर बीवी भी इतामा दे दे कि ये बिला वजह उठा लाए तो अल्लाह ताला भी तो नाराज हो सकते हैं कि तुमने एक इतनी अच्छी इबादत को छोड़ दिया। फिर किसी ने कुछ सोच रखा है, किसी ने कुछ सोच। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मौलवियों को जब फिकह का मसला पता चला कि इशा की 17 रकात में से 4 फर्ज 2 सुन्नत 3 वितर, 4 3 7 2 9 17 रकात है इशा की जिन्हें अल्लाह ताला ने तौफीक दी है, अल्लाह ताला उनकी इस मेहनत को कबूल फरमाए। 17 रकात पढ़ना इशा की नमाज में, 4 सुन्नत पहली, अब बैठे रहो अभी जमात खड़ी होने वाली है, फिर 4 फर्ज 8 हो गए, सलाम फेरा तो 2 सुन्नत 10 हो गई, फिर 2 नफिल 12 हो गई, फिर 3 वितर 15 हो गई, और फिर 2 नफिल 17 हो गई। 17 रकत आप अंदाजा लगाए। हजरत खान भी तो फिर मौलवियों को भी नहीं छोड़ते, पर मैं जब मौलवियों को पता चला कि बस जरूरी ये है 4 फर्ज 2 सुन्नत 3 वितर, सब उठ के भाग जाते हैं 2 सुन्नत 3 वितर पढ़ गए, भाई 2 नफिल भी तो हैं 4 सुन्नतें पहली भी तो थी। मतलब उनका ये है कि लोग बस ये पता चलता, किसी ने कहा कि भाई दाढ़ी रखो, हमने तो सुना है दाढ़ी सुन्नत है, यानी मतलब ये कि अगर फर्ज होती तो मैं रख लेता, लाहौल वल्लाह सुन्नत है, इतनी प्यारी सुन्नत है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, खुदा की कसम अल्लाह के नबी के सामने जब तुम अब नबी जैसा चेहरा बना के ले जाओगे तुम्हें अंदाजा नहीं है कि होगा क्या। वैसे अल्लाह की शान है, अल्लाह के नबी ने तो बड़े बड़ों को बख्श दिया, नाराज भी। हमारे डॉक्टर अब डॉक्टर हफीज साहब हफीजुल्ला सक्खर के होते थे मौलाना अशरफ अली थानवी के खलीफा मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा डॉक्टर हफीज हफीजुल्ला यही कराची में आके ठहरते थे यहाँ गार्डन में। मैं उनसे बैत होने गया तो हजरत ने मुझे बैत नहीं फरमाया, फरमाया भाई पता नहीं आप कहाँ से मेरी तारीफ सुन के आ गए, मैं तो बड़ा गुनाहगार हूँ। बस जब हजरत ने नहीं किया, मुझे गिला नहीं है उनसे, तो ठीक है, लेकिन बहुत बड़े बड़े सक्खर में रहते थे, उनके बेटे बेहतरीन डॉक्टर हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर कलीमुल्ला। जब हजरत तशरीफ लाए गार्डन, मैं भी गया मिलने, और हुजूम था मुरीदों का, मैं गया, खैर हजरत ने मुझे तवज्जो से देखा कि भाई मौलाना तशामुलक के बेटे, और फिर वो जानते हैं मौलाना अशरफ मेरे हजरत के ये नस्बत वाले,
सब अदब करते हैं निस्बत का। हजरत ने जो बात फरमाई वो सुनिए, फरमाया सैकड़ों हजारों लाखों करोड़ों मुसलमान मस्जिद नबवी में जाते हैं, अल्लाह ताला उनकी हाजिरी कबूल फरमाए और जाके हजरत के रोजे के सामने खड़े हो जाते। फरमाया कि चेहरे पे दाढ़ी नहीं है, क्या अल्लाह अपने हबीब की खातिर ये नहीं कर सकता कि जिसके चेहरे पे नबी की सुन्नत ना हो उसे वहां से हटा दे? अल्लाह की कुदरत तो है, लेकिन किसी ने तो दिल में जगह दी है। भाई अगर आप ये देखें यार मेरे वालिदी इनसे बहुत खुशी से मिल रहे हैं तो मैं क्यों मुंह बना के मिलूं? भाई मेरे वालिद का बिहेवियर ये, अगर अल्लाह अपने हबीब को देख रहे हैं कि मेरे हबीब कोई कोई गिला शिकवा नहीं हो रहा तो मैं क्यों करूं ये काम? हजरत ने फरमाया, अपना कसम खा के फरमाया कि जब मैं रोजे के सामने हिम्मत करता हूं जाने की तो आपने देखा होगा जो गटर के अंदर उतर जाते हैं ऐसे भी हैं, हाँ ये जो है जमादार बहरहाल अंदर घुस के खोल रहे हैं और फिर जब वो निकलते हैं जैसी उनकी शक्ल। फरमाया मैं ऐसे समझता हूँ कि मेरी ये हालत है जैसे कोई गटर से निकल के आया हो, और सरकार की शान ये है कि मुझे बर्दाश्त कर रहे थे, न ये कि निकल जाओ यहाँ से, न किसी से ये कहना कि ऐसा हटाओ ये गंदा। अल्लाह ताला सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से हमें मालामाल फरमा, पता नहीं कितनों की लाज रखी हुई है हुजूर। लेकिन बहरहाल फरमाते थे कि ये हमारी जसारत है जो हम खड़े हो जाते हैं और समझते ये है कि हम में बड़े सुरखाब के पर तुम में नहीं है, ये उनका हौसला और गर्फ है जो तुम्हें सामने बर्दाश्त कर। अल्लाह ताला सबकी हाजिरी कबूल फरमाए। तो मैं हजरत से बैत होने के खैर हजरत मौलाना मसीहुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि लोग कहते हैं नमाज पढ़ी थी, हमने तो सुना था नूर होता है नमाज, हमें तो नहीं मिलेगी हमें तो। फरमाया कभी अपने अपनी हालत में गौर किया? ये सुनने की बात है मेरे दोस्त। और हजरत ने ये एक जिक्र किया है, ये थोपा नहीं है। फरमाया कि वजू किया, जैसे जैसे वजू करते हैं मस्जिद में करो घर में करो, जब वजू करते हो जितना पानी वजू से गिरता है तुम्हारे गुना भी झड़ जाते हैं। यूं कौनियां धो रहे हैं, ये पानी गिर रहा है, पानी नहीं गिर रहा गुना गिर रहा है, गुना झड़ रहा है। सर का मसा किया, पैर सर से लगा के पैर तक अल्लाह ने एक वजू में तुम्हारे गुनाहों को साफ कर दिया, सब गुनाह झड़ गए। फरमाए कि अब दिल पे हाथ रख के बताना वजू करके अब मस्जिद की तरफ जा, किसी का घर करीब है किसी का इधर है किसी का उधर है। फरमाया वजू करके चले गुना झड़वा के चले और रास्ते में औरतों को देख रहे, वजू तो नहीं टूटा औरत को देख रहे थे, रास्ते में भावताव करने बैठ गए, हाँ भाई केले क्या भाव है? भाई नमाज के लिए आ रहे हो या केले खरीदने निकले हो? हजरत ने यही मिसाल दी। और कहीं कोई साहब मिले, हाँ जी खैरियत
مردمات میں وقت کم رہ گیا, کھڑے باتیں کر رہے ہیں دوست. فرمایا کہ جس اللہ نے جو وضو آپ کو دیا تھا گناہوں کو جھاڑنے کا, آپ نے وضو کیا, آپ پاک صاف ہو گئے, اور گھر سے جب چلے مسجد کے لیے نماز پڑھنے تو آتے آتے پھر گناہوں کو اپنے سر پر سوار کرتے. تو جب ایسے وضو سے نماز پڑھو گے تو اس میں خیر و برکت ملے گی, یہ سوچنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کی شان ہے جو اللہ تعالیٰ پھر بھی ہماری نمازیں قبول فرما لیتے. اللہ تعالیٰ کی بڑی شان ہے. تو میں یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, خواجہ صاحب نے وہ شعر جو فرمایا, فرمایا کہ میاں اللہ تو ہر جگہ موجود ہے, تمہارے پاس وہ آنکھیں نہیں ہیں دیکھنے کی, وہ کیسے ملیں گی؟ اللہ تعالیٰ علامہ اقبال کی بھی مغفرت فرمائے, وہ کلین شیو بھی تھے, مونچھیں بھی ان کی تاؤ دینے والی تھی, لیکن میرے والد اگر انہیں یہ نہ کہتے تو میں بھی نہ کہتا. فرمایا کہ علامہ اقبال, ڈاکٹر اقبال, شاعر مشرق, اللہ نے وہ کام علامہ اقبال سے لیا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت کا داخلہ عطا فرما دے گا, ابھی گئے نہیں وہ جنت میں. ایسا کلام علامہ اقبال کا. اور وہ ایک شعر پڑھتے تھے علامہ اقبال کا, قطع چار مصرے, اور روتے تھے جب وہ یہ اشعار پڑھتے تھے. اکتوبر کا مہینہ تھا, بقرعید اس زمانے میں آئی, اور اس کے بعد جو بیان فرمایا یہیں پر سن 76 میں, 76, تو یہ شعر آ گیا. اس موقع پہ فرمایا تھا کہ مجھے یقین ہے علامہ اقبال کے اشعار سے, اور کس کس پر اللہ کیا ان کے ساتھ کرے, یہ جو قطع ہے مجھے یقین ہے اللہ نے ان کو بخش دیا ہوگا, جنت کا داخلہ مل جائے گا. پھر وہ قطع پڑھا, فرمایا کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, روز محشر عمر آئے من پذیر. اے اللہ تو غنی ہے, بے نیاز ہے, اللہ الصمد, اگر تو میرے گناہوں کو بخش دے, معاف فرما دے, تو تیرا کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں, تیرے فیصلے کو کوئی اپیل کرنے والا نہیں ہے. جیسے آج کل سب لوٹا ہوا پیسہ عدالتوں میں جا رہا ہے, وکیلوں میں جا رہا ہے, ججوں میں جا رہا ہے, اس دن کے لیے لوٹا تھا, اور ہمیں پتہ نہیں کتنے کتنے 100 روپے کی دال کھلوا رہے ہیں, اور ان کے پاس خزانے بھرے پڑے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, کورٹ جا رہے ہیں, کورٹ ایسے جا رہے ہیں جیسے پیشاب کی بیماری ہے, پیشاب کرنے جا رہے ہیں, جلدی جلدی پیشاب آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے. فرمایا کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, آپ تمام عالموں سے بے نیاز ہے, اور میں سر تاپا فقیر گناہگار. آپ محشر کے دن میرے گناہوں کو بخش دی. فرمایا کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, روز محشر عذر آئے من پذیر. یہ درخواست ہے, اے اللہ تو
کل کا کل غنی ہے اور میں سرتاپا محتاج ہوں گناہگار. مکالمے دیکھیں کچھ نہیں, یہاں کون بیٹھا ہے, یہ کہاں, یہاں کون بیٹھا ہے, کون دیکھ رہا ہے, کون ہنس رہا ہے. ہمارے والد پہلے لائٹ آف نہیں کرتے تھے 27 شب, میں تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا. 49 سے یہ 27 شب شروع ہوئی تھی ہمارے یہاں پاکستان بننے کے 2 سال بعد. تو یہ جو ہے فریسکو والے شاہد میاں, اللہ تعالیٰ انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. تو بڑے مولانا احترام الحق صاحب کے ساتھ کے ہیں, ابھی زندہ ہیں, حیات ہیں. ممنون حسین کے, ممنون حسین ان کے بہنوئی تھے, کہنے لگے تنویر میاں آپ کو پتا ہی ہے 27 شب میں لائٹ کیسے کیوں گل ہوتی ہے اور کس نے کرائی. میں نے کہا مجھے تو پتہ نہیں, ہم تو یہی دیکھتے آ رہے ہیں کہ لائٹ آف, اب لوگ دہاڑ مار. کہنے لگے میرے ابا نے کروایا, کامل صاحب جو تھے ان کے والد فریسکو کے مالک دلی والے, اور دلی والے تو آپ کو پتا ہے جج کے سامنے بھی بے تکلف بولتے, کہاں کا ادب ہے, ہم ہیں ایسے خمیری ہمارا ایسے. کامل صاحب نے یہ کہا کہ بھائی مولوی صاحب لوگوں پہ بڑی کیفیت داری ہوتی ہے, لوگ وہ اشعار پڑھتے ہیں تو پھر رونا چاہتے ہیں. کہنے لگی کہ ہمارے والد نے مولانا سے یہ کہا کہ اگر لائٹ آف ہو جائے لوگ شرماتے ہیں, میں کیسے روؤں, میں کیسے آنسو بہاؤں. کہنے لگے وہ آپ کے والد کو یہ بات پسند آ گئی, اس دن سے لائٹ آف ہوتی ہے 27 شب. تو علامہ اقبال علامیوں سے باتیں کر رہے ہیں, فرمایا کہ تو غنی اظہر دو عالم من فقیر, تو غنی اظہر دو عالم من فقیر, روز محشر عذر آئے من پذیر. اے اللہ میں اپنے گناہ, اپنی معصیتیں, اپنی سرکشیاں, جو کچھ میں نے آپ کے اور آپ کے حبیب کے خلاف کیا, میں یہ پوٹلا لے کے آیا ہوں, محشر کا دن ہے, آج مجھے بخش دو. خیر لائیے درو, تو اب وہاں سے تو خیر کوئی جواب آنا تھا یا نہیں آنا تھا. آگے سنیے سبحان, فرمایا ذرا سوچئے سوچ کتنی اعلیٰ ہے, اور اللہ تعالیٰ بخشنے پہ آئے, ساری عمر بھی طواف کرتے رہو تو شاید قبول نہ ہو, ایک صحیح سوچ پیدا ہو جائے تو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس پہنچا دیتے ہیں. سوچ اپنی صحیح رکھو, فکر, دھیان. آگے سنیے کیا کہہ رہے ہیں, میرے گناہوں کو بخش دیجئے, آپ کو کوئی روکنے والا نہیں ہے, کوئی کنٹیمپٹ آف کورٹ بھی نہیں ہوگا. اب آگے سنیں, وہاں فرماتے تھے کہ اس شعر نے یقین دلا دیا ہے کہ علامہ اقبال کی مغفرت ہو جائے. کیا ہے وہ دوسرا شعر, فرمایا کہ یا اگر بینی حسابم ناگزیر, ترجمہ سنیے فارسی ہے, علامہ اقبال کی ہے, شعر سادی کی بھی نہیں ہے. یا اگر بینی حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر, اے اللہ پہلی درخواست تو یہ ہے کہ آپ بخش دیں, مجھے معاف فرما دیں, قلم معافی کا پھیر دیں, کوئی نہیں روکے گا, کوئی روکنے والا نہیں. لیکن اگر
یہ ممکن نہ ہو تو پھر دوسری درخواست قبول فرما دیں. کیا ہے دوسری درخواست؟ یہ ہے کہ اگر مجھے حساب و کتاب سے گزارنا ہے, اگر آپ کا نظام ہی ہے یہ نہیں بھی گزرو, جیسے ایئرپورٹ میں کہتے ہیں اسکیننگ مشین سے گزرو, جو ادھر سے جائے گا اسے پکڑ لے, اگر آپ مجھے حساب اور کتاب کی منزل سے ہی گزاریں گے تو بے شک گزاریں گے, لیکن میں اتنا گناہگار ہوں کہ مجھے یقین ہے میرا علی حکم ہو جائے گا اس کو جہنم میں ڈال دو. فرمایا مجھے ڈال دیں آپ جہنم میں, لیکن یہ کرم فرما دیں کہ اپنے حبیب کی نظروں سے مجھے چھپا دیں, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں؟ اے اللہ, آپ کے حبیب جب اپنے امتی کو جہنم میں جاتا ہوا دیکھیں گے ان کے دل کو تکلیف ہوگی. میرا کچھ نہیں, مجھے جہنم میں ڈال دیں, لیکن آپ کے حبیب کو تکلیف نہ پہنچے. پھر سن لیجئے یہ پورا شعر, فرمایا کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, تو غنی از ہر دو عالم من فقیر, روز محشر عذر ہائے من پذیر. اور یا اگر بینی حسابم نہ گزیر, از نگار مصطفیٰ پنہا بگیر. حضور کی نظروں سے چھپا لیں ان کو تکلیف ہوگی, میرا امتی جہنم میں جا رہا. تو میرے دوستوں اور بزرگوں, علامہ اقبال نے بڑے کام کیا ہے. اگر اللہ کو دیکھنا ہے وہ تو ذرے ذرے میں, کائنات کے ہر ذرے میں موجود ہے. خواجہ صاحب فرما رہے ہیں, فرمایا کہ جہاں میں ہر سو ہے اس کا جلوہ, کہاں نہیں ہے کدھر نہیں ہے, جہاں میں ہر سو ہے اس کا جلوہ, کہاں نہیں ہے کدھر نہیں ہے. وہ ذرے ذرے میں جلوہ گر ہے مگر کوئی دیدہ بھر نہیں ہے. اپنی آنکھیں تو بناؤ اللہ کو دیکھنے کی, وہ ہے نہیں. وضو کر کے چلے, میں نے ابھی بتایا, حضرت مسیح الامت فرماتے ہیں مسجد تک پہنچتے پہنچتے وضو ایسے ہو گیا جیسے کہیں دو ٹرک ٹکرا جائے, شکل بگڑ جائے. وضو کی شکل بگاڑ دی, اب نماز میں کھڑے ہیں لمحے کی خیر برکت لینے. اللہ تعالی ہمیں وضو کی بھی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. لیکن فرمایا کہ اب علامہ اقبال بتائیں گے آنکھیں کہاں سے ملیں گی, عیدی سینٹر سے نہیں ملیں گی. یہ آنکھیں وانکھیں ڈونیٹ کرنا کوئی ثواب کا کام نہیں ہے. اللہ میاں فرمائیں گے اگر تم وہاں حلوائی کے یہاں جاتے اور جا کے کہتے کہ بھائی حلوائی صاحب, یہ مولوی صاحب کو میں لایا ہوں بڑی مشکل سے, یہ گھر سے نکلتے نہیں ہیں, میں ان سے کہہ رہا ہوں میرے ابا کی فاتحہ دلوا دو, حلوائی نے جو وہ جلیبی ہوگا. تو ہمارے والد فرماتے تھے کہ حلوائی کو غصہ آیا, اس نے کہا کہ میاں یہ مفت کی فاتحہ کہیں اور پڑھواؤ, اپنے باپ کو بخشوانا ہے تو پیسے نکالو پھر جلیبی پہ فاتحہ پڑھواؤ, یہ مسلک نہیں ہے ہمارا. فرمایا کہ میاں اپنی دوسرے کی تھال پہ فاتحہ پڑھنا تو بڑا آسان ہے, جیب سے پیسے نکال کے خریدو. اپنی آنکھیں ڈونیٹ کر دی, پہلے یہ ثابت کرو یہ تمہاری تھی بھی ہے, یہ اللہ نے مجھے دی تھی. تو پتہ چل گیا کہ اللہ کی تھی تمہاری تھوڑی تھی. یہ بڑا ایک مسئلہ ہے, لوگ کہتے ہیں جی مولوی تو ایسی ہے جی تنگ نظر. خیر, یہ آنکھیں کہاں سے ملیں گی؟ اللہ کے وجود, اللہ کے جلوے کو دیکھنے کے لیے, اللہ کو دیکھنے کے لیے. یہ علامہ اقبال سنا رہے ہیں, اسی لیے ان کا اتنا طویل ذکر آ گیا.
फरमाया कि दिल भी ना भी कर खुदा से तलब, दिल भी ना भी कर खुदा से तलब, आंख का नूर दिल का नूर नहीं, आंखों में तो रोशनी है नजर आ गया, दिन है रात है दस बज रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, ये आंखों की है। अल्लाह को देखना चाहते हो तो आंखों में रोशनी हो या ना हो, दिल में रोशनी। जब तुम्हारा दिल अल्लाह और रसूल की मोहब्बत में रोशन हो जाए और तुम अपने आप को अल्लाह के जिक्र में लगा लो, खुदा की कसम आंख बंद करोगे अल्लाह का दीदार हो जाए। फरमाया कि उल्टी चाल चलते हैं दीवानगाने इश्क, उल्टी चाल चलते हैं दीवानगाने इश्क, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए। तुम्हें खोल के भी नजर नहीं आती, अल्लाह वाले आंख बंद करते हैं तो दीदार ही दीदार। तो बात मैं ये अर्ज कर रहा था कि नबियों और पैगंबरों को अल्लाह ने बहुत ऊंचा मर्तबा दिया और सबसे बड़ा मर्तबा है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बहरहाल ये अब आप बताइए, मैं नहीं सुना सका जो मुझे सुनाना था, बस एक चीज़ मैं सुना दूं जो इस आयत में हर दफ़ा रह जाती है, बस उसमें थोड़ा सा वक्त दो, चार मिनट। फरमाया कि इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन, हजरत इलियास का जिक्र है। इज़ क़ाला लिक़ौमिही अला तत्तकून, कोई कौम से कहा भाई तुम लोग अल्लाह से नहीं डरते, बुतों की परस्तुश कर रहे हो। हर नबी का यही काम, हमारा भी यही काम। आज पत्थर के बुत नहीं है, लेकिन आप देख लें, ख्वाजा साहब का शेर सुना दूं ताकि आप नोट कर लीजिए बुतों के नाम। पत्थर के बुत इंडिया में मिलेंगे या यहाँ मंदिरों में मिल जाएंगे, लेकिन एक बहुत ही खतरनाक बुत फेरिस्त है पूरी। फरमाया के मालो जर जाओ हशम कौमो वतन रंगो नसब, ये मुसलमानों के बुत है। मालो जर जाओ हशम कौमो वतन रंगो नसब, माल जर जाओ हशम कौम वतन रंगो नसब, आए दिन दुनिया में झगड़े हैं इन्हीं के तो सब। इस पर लड़ रहे मर रहे हैं कराची के 40,000 सुनने तक है, मैं सर्वे रिपोर्ट नहीं लेके आया हूँ, 40,000-50,000 18-20 साल के जवानों को कत्ल कर दिया, बेचारों को हलाक कर दिया इसी कराची, इन्होंने भी मारा उन्होंने भी मारा, यही होता रहा। ये बच्चे बेचारे जो है इसमें मरते रहे, और भी सब कुछ हो रहा है मजहब के नाम पे, फिरके वारियत में मर रहे हैं सब। इन बुनियादों के ऊपर हमने अपनी बुनियादें कायम की हैं, तो हम हिंदू तो पुजारी बन गया, हम भी तो पुजारी हैं, मेरे वतन का है, मेरी कौम का है, मेरी जबान का है। कहाँ से आ गई तुम्हारी जबान, सब एक है, हम सब के सब गुलामान गुलाम हैं सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। कोई जबान और कोई इलाका कुछ नहीं, ये सब बातें बेकार। तो ये भी बुत हैं आज हमारे साथ लगे हुए, और इस्लामाबाद में जो बुत बैठे हैं वो तो हैं दौलत के बुत। मैंने अभी तो बताया, जल्दी जल्दी पेशाब आ रहा है, कोर्ट में भाग रहे हैं। तो कोर्ट में वैसे ही थोड़ी कि आइए जी सवाब मिलेगा, जरा कोर्ट में दो मिनट बैठ जाए, हमें नहीं बिठाते। लोग तो दुकानों पर बिठाते, मौलवी साहब यहाँ बैठे हैं इस कुर्सी पर बरकत में, कोर्ट वालों ने तो बरकत पता भी नहीं कोर्ट वालों को कहते किसे, कोई नहीं बिठाता, पैसा है आ जाओ। तो मेरा मतलब ये है
बुतों से सामना पड़ा। बस ये सुन लीजिए बाबा जो सुनानी थी। फरमाया कि अतदरून बालम व तजरून अहसन الخالقین। मेरे वालिद ने यहाँ इस पर बात की थी, फरमाया कि तर्जुमा ये है, क्या पुकारते हो तुम बाल को, बाल बुत उसका नाम है बुत का, और छोड़ते हो तुम अहसनुल खालिकीन को, अल्लाह। मेरे वालिद ने फरमाया कि इस आयत के ऊपर पढ़े लिखे जाहिलों ने एतराज किया। ये पढ़े लिखे जाहिल कौन है? यहूद नसारा, हिंदू तो है ही नहीं, मुशरिक तो पढ़ा लिखा होता ही नहीं भाई। किताब ईसाइयों को इंजील मिली, उन्हें तौरात मिली, तो पढ़े लिखे तो ये हुए ना, और यही जाहिल निकले। और अल्लाह ने इनका जिक्र कहाँ किया है? यहूद नसारा का। फरमाया के मसल वो जो है अस्फारा, ये गधे की तरह है। यहूद नसारा कुरान में है, कोई कह दी हेट स्पीच, हेट स्पीच तुमने तो पूरे मुल्क को हेट कंट्री बना दिया, कोई पूछने वाला नहीं। हम ना कहेगी, मैं थोड़ी कह रहा हूँ, ये तो कुरान करीम कह रहा है। 28वें सिपारे में जाके देख लीजिए क्या है वो आयत है, बहरहाल वो ये है। अल्लाह ताला फरमाते हैं आइए हम आपको कुछ पढ़े लिखे जाहिलों से मिलवाएं। फरमाया कि मसलुल्लज़ीना हुम्मिलुत्तौरात, उनकी मिसाल सुने जिन पर हमने तौरात उतारी। यानी हजरत मूसा का जिक्र नहीं है, उनके मानने वालों का जिक्र है भाई। कुरान उतरा है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तो हम ये कह नहीं सकते कि भाई हम लोग साहिब कुरान हैं। यानी हम उस नबी के पीछे हैं जिनके ऊपर कुरान नाज़िल हुआ। फरमाया के मसलुल्लज़ीना हुम्मिलुत्तौरात सुम्मा लम यहमिलूहा का मसलिल हिमार, हिमार गधे को कहते हैं। अब आओ हेट स्पीच, अल्लाह ताला हेट स्पीच फरमा रहे हैं, ये गधों की तरह है। कैसे? मेरे वालिद ने फरमाया था 28वें सिपारे की तफसीर के मौके पे 50 साल पहले, फरमाया अल्लाह ताला इनकी मिसाल दे रहे हैं, हैं तो ये साहिब किताब पढ़े लिखे, लेकिन गधे के ऊपर किताबें लाद दो तो क्या वो ग्रेजुएट हो जाता है? भाई ये तो किताबें ले जा रहा है, वहाँ पहुँचा रहा है। जब यहूद नसारा ने अपनी अपनी किताबों पे अमल नहीं किया तो बस ये समझ लो ये गधों की पीठ पे रखी रह गई, पढ़ा कुछ भी नहीं। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है, मोमिन और मुसलमान ने कहा नहीं, आ कुरान हुजूर पे नाजिल हुआ है, इंशाअल्लाह हम इसे सीने से लगा के रखें। हम गधों की तरह नहीं है कि जी लाद दो जी कुरान। अब एतराज किया कि जी कहते हैं कुरान अल्लाह का कलाम है और अल्लाह ताला फसाहत और बलागत अल्लाह के पास है, तलाकत लिसानी। और ये कहने लगे इसमें ज़रा गौर कीजिए, ये पढ़े लिखों का एतराज़ है, लेकिन ये आप ये न समझें कि आपसे मुतालिक नहीं, ज़रा सुनिए क्या चीज़ मिलेगी। वो ये कहता है पढ़ा लिखा जाहिल, और अगर उसके फॉलोअर्स यहाँ भी मिलते हो पाकिस्तान में, मुसलमानों के अंदर भी बहुत से ऐसे, उन्हीं के पीछे चल रहे हैं। वो ये कहता है कि ये आयत अल्लाह का कलाम है, लेकिन फसाहत और बलागत अल्लाह मियां ने यहाँ पे नहीं कायम की,
कैसे? वो ये कहता है कि अतदउना, अरबी में वदा यदउ के मानना है छोड़ना। कहते नहीं अलविदा, अलविदा हो रहा है जी, अलविदा पार्टी हो रही है। यानी आज ये मैट्रिकुलेट सारे जा रहे हैं, नवी वालों ने अलविदाई पार्टी दी। वदा यदउ छोड़ना, और दा यदउ के मानना बुलाना। भाई मैं आपको दावत दे रहा हूँ, ये इनविटेशन कार्ड, आइएगा वलीमे में। ये दा यदउ है बुलाना, पुकारना, इसी से है दुआ। दुआ के माना अल्लाह को पुकारना, और वदा यदउ छोड़ना। भाई विदा हो रहे हैं, भाई बेटी विदा हो रही है, यानी आज घर छोड़ रही है माँ बाप का, ये इसके मानना है। तो वो ये कहता है, एतराज करने वाला, कि काय का दावा करते हैं ये अल्लाह का कलाम है, मुझ जैसे गधे ने ये बात समझ ली। अगर आगे तदरुना की जगह अल्लाह ताला ऐसे कर देते तो मैं समझता भाई ये वाकई फसाहत है। क्या कर देते? कहता है कि अतदउन बालम व तदउन अहसनल खालिकीन। असल में क्या है? फरमाया कि अतदउन बालम व तजरून अहसनल खालिकीन। वजरा यजरू के माना है छोड़ना, वदा यदउ के माना भी छोड़ना। वो कहता है कि तजरूना क्यों ले आए? इसी को पलट देते अल्लाह भी, पलट के ये बनती अतदउन बालम व तदउन अहसनल खालिकीन। बुलाते हो तुम बुतों को, यानी उनकी पूजा करते हो, और छोड़ते हो अहसनल खालिकीन। ऐसा एतराज है मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मुझसे आप कभी जुड़े न जुड़े, मुझे इसकी वो नहीं है ज़रूरत हाजत, लेकिन खुदा की कसम उलमाए अहले हक से अगर आप अपना रिश्ता जोड़ के रखें, आप कभी गुमराह नहीं होंगे। इस एतराज का जवाब किसने दिया? किसी साइंटिस्ट ने नहीं, डॉक्टर ने नहीं, इंजीनियर ने नहीं, किसी ने भी नहीं। इसका जवाब दिया है इमाम अबू हनीफा, इमाम आज़म। आपको बताए फी ज़माना मौलवी कहते हैं आप। उन्होंने कहा कि नहीं, अल्लाह का कलाम सही है, तुम्हारी बात गलत है। कैसे? फरमाया कि अच्छा पहले ये तय कर लो कि एक है लफ्ज़, एक है माना। किसी इबारत में लफ्ज और माना के अंदर हुस्न किस चीज में देखा जाता है? अगर अल्फाज में हुस्न हो, माना में ना हो, तो ये तो बड़ा मसला हो जाएगा। तो मेरे वालिद ने एक शेर पढ़ा था समझाने के लिए, फरमाया कि कह दे अगर उल्लू को कोई रात का शहबाज, वो है कि फरमाया अगर उल्लू, जो एक परिंदा है, जानवर है, फरमाया अगर उल्लू को आप उल्लू कह दें तो वो लफ्ज़ बहुत बुरा है, और अगर किसी शख्स से आप कह देंगे यार तुम तो रात के शहबाज हो, खुश हो जाएगा। और जब पूछने गया कि रात के शहबाज किसे कहते, तो लोगों ने बताया उल्लू को कहते। कहेगा यार ये तो बहुत बड़ी चीटिंग कर गया, मैं रात का शहबाज मैं खुश हो गया था, और आजकल तो शहबाजों से सारे खुश हो रहे हैं। लेकिन ये है कि रात का शहबाज उल्लू को कहते हैं,
ये मेरे वालिद ने फरमाया, अगर कोई तुम्हें रात का शहबाज कहे तो तुम्हें तकलीफ नहीं होती, क्योंकि अल्फाज बड़े अच्छे हैं। माना पे तो देखो, भागते हैं फिर के ये क्या, वो बहरहाल बात लंबी हो जाएगी। उन्होंने ये कहा कि ये तय हो गया कि हुस्न माना में होना चाहिए, अल्फाज में हुस्न हो या ना हो, बस। उसने जी ठीक है, अब आप बताइए क्या कहना चाहते हैं। इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं, अल्लाह के बंदे तू अल्लाह मियाँ पे एतराज करने आया है, तुझे पता नहीं है उस अल्लाह ने तो सबको उव्वत गोयाई दी है, फसाहत और आओ तर्जुमे पे गौर करो। फरमाया कि अतदरून बालन व तजरून अहसन الخالقين, फरमाया कि तुम कहते हो कि यहाँ तजरून की जरूरत नहीं थी, इसी को पलट देते, तदा वदा, तदा के माना बुलाना, वदा के माना छोड़ना। तो अल्लाह फरमाया नहीं, तुम्हें पता नहीं है कि अल्लाह की शान क्या है। अगर तुम्हारे कहने के मुताबिक यहाँ वदा या दा ले आए तो तर्जुमा ये होगा, बुलाते हो पुकारते हो तुम बुतों को बाल को, और छोड़ते हो अहसनुल खालिकीन को, हो गए मन। अब इमाम अबू हनीफा फरमा रहे हैं तुम्हें पता नहीं है कि इसका माना में हुसन कितना है। फरमाया कि अल्लाह ताला ने तजरूना यहाँ पे इसलिए रखा कि तर्जुमा ये बनेगा कि तुम पुकारते हो बुतों को और जान बूझ के छोड़ते हो अहसनुल खालिकीन। वगैरह वगैरह के माना ये है कि जान बूझ के समझ के, तो ये कितना बड़ा जुर्म। अरे जालिम, तुझे पता नहीं अल्लाह तो छोड़ने वाली हस्ती नहीं है, तो जो जिसको पुकारना नहीं था उन्हें पुकार रहा है और जिसको पुकारना था उन्हें छोड़ रहा है। फरमाया तर्जुमे में हुस्न ये आ गया कि बुलाते हो तुम बुतों को और पुकारते हो बुतों को और जानबूझ के जानते बूझते छोड़ते हो अल्लाह। हम और आप भी कहते हैं मुलाजिम से, बेटे से, शौहर से कि आप तो समझदार थे, आपने भी ऐसा काम किया, जिसका मतलब ये कि कोई अहमक और बेवकूफ़ गलती करे तो आप कहेंगे भाई क्या करें, गधे को पता ही नहीं था। लेकिन अगर पता था सब कुछ तो बाप भी नाराज़ होगा कि जानते बूझते तुमने ये हरकत की। तो ये इसका तर्जुमा, इंशाअल्लाह मैं अगले जुम्मा फिर ये आयत, बस अब ये आयत तो नहीं, मैं आगे वाली आयत पढ़ूँगा। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। दुआ फरमाइए, बहुत अहम दुआ यही है। एक तो ये दुआ कर लें, ये मैं भूल ना जाऊँ, डॉक्टर शकील साहब के साहबजादे हैं जमील अहमद, उन बेचारों की बहुत दुआएं कर रहा था मैं यहाँ पे, लेकिन अब भी उनकी हालत बड़ी सीरियस है। अल्लाह ताला जमील अहमद को सेहत कामिल आजिल अता फरमाए। रोजीना की बेटी अक्सा खान को भी अल्लाह ताला सेहत अता फरमाए। दुआ कीजिए, ऐ अल्लाह यस लाओ ना जल्दी, सैलाब की जो शक्ल बनी है, बहरहाल दिल रोता है और बहुत अफसोस होता है। हकीकत यह है कि ये कहना इनकी गलती है, इंतज़ामिया की गलती है, मुर्तज़ा वहाब की है, इनके कोई भी नहीं बेकार, 75 साल से ये जुमले ज़बानों पर कुछ नहीं। लेकिन मैं अल्लाह के हुजूर दिल से दुआ करता हूँ, ऐ अल्लाह ये कैफियत और ये इस वक्त जो आफत आई हुई है इससे हमें सबको छुटकारा अता फरमा, हमें हमारे तमाम सूबों के जो हाल हो गया गरीबों का, अल्लाह ताला उनको इससे नजात अता फरमा दे, अपना फजल और कर्म अता फरमा। ऐ अल्लाह अपने फजल से काम ले ले और ये सूरत हाल उनकी ख़त्म कर दे। जो इसमें काम आ गए, इंतकाल कर गए,
शहर में और गांव में जहाँ भी अल्लाह ताला उन सबको शहादत का दर्जे अता फरमा। और ऐ अल्लाह जो इसमें बेघर हो गए, बेसर सामान हो गए, अल्लाह ताला उनको दोबारा अपने घरों में रहना नसीब फरमा। माल मवेशी इनके मर गए, नुकसानात भी हुए हैं, अल्लाह ताला इनके नुकसान की तलाफी फरमा दे। हुकूमत सिंध और अपने सारे सूबों के जो वज़राए आला हैं, मेरा ख्याल है सब मैदान में उतरे हुए हैं और सब इस तरफ आ रहे हैं। जो भी कोई हुकूमत में हो या अपोजिशन में हो, कोई ताजिर हो या कोई अपने ये जो है सेंटर चलाते हैं जो लोग रिफाही, इन सब ने जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया है, अल्लाह ताला उनको दोनों जहान की सआदतें अता फरमा। उन्होंने इन सब मुसीबत आफतज़दा लोगों की मदद की है और कर रहे हैं। हत्ता के मैंने अखबार में पढ़ा कि सऊदी अरब ने भी मदद की है और कतर ने या किसने मदद की है और गैर मुस्लिम ममालिक ने भी की है। बहरहाल अल्लाह के बंदे हैं, ऐ अल्लाह जिसने जो मदद की है आप जो जिस सिले का उसे मुस्तहिक समझते हैं उसको वो सिला अता फरमा दे। दुआ करें अल्लाह ताला पाकिस्तान को इस कैफियत और मुसीबत से निकाल दे। जिन्होंने सैलाब जदगान के लिए मदद की है उनको अल्लाह ताला दोनों जान की सआदतें अता फरमा। और आप सब इन सब के साथ अपना भी हिस्सा डालें और जाके इसमें भी शिरकत फरमाएं। बहरहाल उनसे दिल से दुआ है इनके लिए। बलूचिस्तान की तो वाकई हालत बहुत बुरी है और वो जो अपने शहीद हो गए थे, वो जो फौजी 6 फौजी वो भी ऐसी रेस्क्यू टीम में गए थे, अल्लाह ताला उनकी भी मगफरत फरमा दे, उनको जिवार रहमत में जगह अता फरमा। दुआ कीजिए। अभी 17 अगस्त गुजरी है, मैं मुझे याद नहीं रहा था, लेकिन बहरहाल हमारे जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब और उनके साथ 22 फौजी जो मुझे याद है, यह अच्छी तादाद थी, बहुत बड़ा सरमाया पाकिस्तान का और आर्मी का। 17 अगस्त को वो जो जहाज़ का हादसा हुआ, हमारा बहुत बड़ा फौजी नुकसान भी हुआ, ज़ियाउल हक समीत सबकी अल्लाह ताला मगफरत फरमा और उनको शहादत के दर्जे अता फरमा। दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमा, हमारी मुश्किलात को दूर फरमा दे। मेरे एक जनाजा भी आया है, मेरा अंदाज़ा है अल्लाह ताला इनकी मैयत की भी मगफरत फरमा। दुआ कीजिए हमारी मस्जिद का ये काम जो मैं 2-3 जुमों से आपसे कह रहा हूँ, अब ये शुरू हो चुका है। ऐ अल्लाह जिस जिसने इसमें हिस्सा लिया, पूरा रमज़ान मैं ये अपील कर रहा था तो वो रकम भी थी जिससे टाइल खरीद लिए, अब ये काम शुरू हुआ है। और जो मिस्त्री हजरात हैं उन्होंने बहरहाल जो बताया है, आज मुझे सही फरमाया कि 4-5 लाख रुपए मजदूरी में उनको चाहिए। आप हजरात से मेरी अपील है कि आप इसमें भी अल्लाह के घर में आप मदद करें और आप मुझे दें या यहाँ मेरा जो रिहाइश है वहाँ ला के दें। मैं इसलिए आपसे मांग रहा हूँ मुझे दें कि मैं असल में चाहता हूँ कि ये रकम कहीं और इधर उधर इस्तेमाल ना हो जाए। काम तो बहुत से हैं, मस्जिद के भी हैं, मदरसे के भी हैं, तो मैं इसलिए आपसे कहता हूँ, वरना और कोई ऐसी बात नहीं है। तो आप हजरात खुसूसी तआवुन फरमाएं ताकि ये मस्जिद का ये सारा काम, ऊपर की मंजिल में भी और बहुत से काम हैं, ये सब हो जाएं। अल्लाह ताला आपको इसकी तौफीक अता फरमा। जिन्होंने इसमें हिस्सा लिया है अब तक, अल्लाह ताला उनको दोनों जहान की नेमतें अता फरमा। हमारी बहनों का भी बहुत बड़ा हिस्सा है जो नमाज में आती हैं। दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम फरमा, हमारी परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक हक्कन वरज़ुक्ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक्ना इज्तिनाबा व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही। ये हसन अली
गुर्दों की तकलीफ में है, अल्लाह ताला इनको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा, अल्लाह ताला तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। वसल्लल्लाहु ताला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।